और मुझे कॉन्सेप्ट बहुत भाया और मैंने सोचा कि एक अच्छा मौका है अपने नाम का यूज़ करना और दैट्स द रीज़न आई टुक अप द अपॉर्चुनिटी। शिल्पा ये जानना चाहेंगे कि इतने सारे स्टार्स में पार्ट लिए इस कैंपेन में, तो क्या लगता है कि जब एक स्टार जब एक सेलिब्रिटी ऐसे चीज़ों में, वेल आई वुड लाइक टू बिलीव दैट वी मेक अ डिफरेंस एंड ऑल ऑफ अस इन आवर लाइफ वांट टू मेक अ डिफरेंस एंड आई एम ग्लैड दैट BBC and NACO gave me the opportunity to make a difference to society. I think it's payback time for me, and I'm glad I could make myself useful to a cause that I believe in. And I think it's a cause that really needs to be taken very seriously. The youth of today need to get up and educate themselves, need to tell people around to be slightly more understanding, to show some heart, to show some empathy towards all those people living with HIV and AIDS. The reason I am here today, or Javed Saab is here today, is only to show our solidarity towards all those people living with HIV and AIDS, not just in our country, but all over the world. That's the reason. Shilpa, it was you who decided to go to your native place, or it was from... Chanti. मैं चाहती थी कि मैं जाके उनसे मिलूँ, क्योंकि बहुत ऐसे कम इंसान हैं जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हीरोज़ होते हैं, एंड आई गॉट अ चांस टू मीट अ रियल लाइफ हीरोइन, एंड आई वुडंट वांट टू लूज आउट ऑन दैट अपॉर्चुनिटी। Similarly, it was really an inspirational thing for you to be part of this such kind of cause. Like, you know, what would you like to say about that? फिर मिलेंगे was truly my awakening and a revelation. I didn't think, लोगों को ऐसा लगा था कि पिक्चर के ख़त्म होने के बाद मेरा जो इवेंट्स में जाना, कॉन्फ्रेंसेस में जाना, उन लोगों को लगा कि ये एक सिर्फ PR स्टंट है फिल्म के लिए, फिल्म के रिलीज़ के लिए, बट ऑनेस्टली आई ट्रूली स्टार्टेड फीलिंग फॉर दिस कॉज, और मैं ज़्यादा बात नहीं करना चाहती, आई ऑनेस्टली वॉन्ट टू डू समथिंग बिकॉज आई थिंक इट्स अ कॉज दैट वी ऑल नीड टू पे अटेंशन टू एंड वी नीड टू रियली डिबंक द स्टिग्मा एंड डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट दीज पीपल, and I want to fight for their rights. I don't see anybody running away from someone who's suffering from diabetes or TB. So why HIV and AIDS? So that's my only appeal to people, and if someone is hearing us, I want to be heard, and that's the reason we're screaming our lungs hoarse, so that people wake up and stop being ignorant, you know. So we're just using this platform. Ultimately, at the end of the day, how is that inner satisfaction you get when you do something for a social cause? It feels good. What can I say? I mean, how am I supposed to answer that question? I think this question only he can answer because he's good with words. जैसे जावेद साहब ने बताया कि actually India is on the number one position now. Yes. So what do you feel? What are we और जब आपको खुद रियल लाइफ में एक तमन्ना मिली तो आपको कैसा लगा? जी, रियल लाइफ तमन्ना से मिली जी, बहुत अच्छा लगा ये देख के कि आम जिंदगी में ऐसे इंसान भी हैं और जिनको मैं रिस्पेक्ट पूरे दिल से करती हूँ। आई थिंक शी इज़ समवन हु रियली इज़ अ ट्रू फाइटर और ज़िंदगी में हार ही नहीं मानती, एंड इट्स समथिंग दैट आई फाइंड ट्रूली कमेंडेबल एंड आई लुक अप टू दैट। और देखो, जब देखो हंसती रहती है शांति जैसे लोग जब आगे आएंगे तो और क्या फ़ायदा होगा इस तरह के अभियान को? फ़ायदा तो होगा बिकॉज शी इज़ HIV पॉजिटिव and she is facing the world very proudly and she's living with dignity, and unki ek jaise pata nahi unhone aapko bataya ho ki nahi, she runs an organization called Deepa Jyoti which she runs with her own money, jahan pe wo HIV positive logon ko mauka deti hai ki wo aake apne problems bata sake, and she sits there and she solves it for them, which I think is so fantastic, which is so selfless, and I have a lot of respect for her.
आप जिस तरह से जुड़ गई हैं इस मुद्दे के साथ और बाकी फिल्म इंडस्ट्री के लोग अगर जुड़ते हैं तो आपको लगता है कि ज़्यादा से जितने ज़्यादा से ज़्यादा फिल्म इंडस्ट्री के लोग जुड़ेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा होगा? ऑफ कोर्स होगा, और आई थिंक बहुत लोग ऑनेस्टली फील करते हैं और इस कॉज के प्रति आई थिंक एज यू कैन सी देव रियली पुट इन देयर हार्ट एंड देयर सोल एंड देव टेकन आउट टाइम फ्रॉम देयर बिजी स्केड्यूल्स एंड देव वर्कड इन दिस वीडियो. And I'm sure this video is going to make an impact. Thank you. मैं कहना चाहूँगा यहाँ अभी अभी मुझे किसी ने सवाल किया था कि सेलिब्रिटीज अगर करते हैं और फिल्म पर्सनैलिटीज़ करते हैं तो इससे क्या फ़ायदा होता है. आप लोगों को मैं एक बात पॉइंट आउट करूँ, आप सब तो अवेयर पढ़े लिखे लोग हैं, जर्नलिस्ट हैं. यहाँ पर आपके सामने दो लड़कियाँ बैठी हैं जो कि NGOs हैं जो काम कर रही हैं फील्ड में, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी इस पे लगा दी है. लेकिन आपने शिल्पा से और मुझसे तो सवाल किया है, उन दोनों से एक भी सवाल नहीं. Exactly. ये फर्क सर हम वन बाई वन इंडिविजुअल करना चाहते हैं. आपने देखा अभी तक जब से आपसे पहले भी कुछ लोग आए थे, उससे पहले भी कुछ लोग आए, एक आदमी ने एक सवाल अभी तक इससे नहीं पूछा. तो इस वजह से मजबूरी यह है कि मीडिया भी मैसेज तब ले जाती है जब उसे ग्लैमर मिले, इसलिए इनका असर होता है. आपको कोई क्यूरियोसिटी नहीं हुई कि जरा पूछे इससे या इससे कि भाई ये तुम लोग क्या कर रहे हैं? आप में से एक ने सवाल किए? नहीं. ये है असर सेलिब्रिटी. I'm glad that he's actually reminding you all your responsibility.